बहुत लोग ये सवाल पूछते हैं सेफ्टी के हिसाब से जहाज में कौन सी सीट अच्छी होती है। तो देखिए सेफ्टी के हिसाब से लास्ट सीट ज्यादा सेफेस्ट मानी जाती है, क्योंकि बाई चांस कोई भी इंसिडेंट होता है उसका इम्पैक्ट पीछे सबसे कम होता है। अब जैसे कि एयरक्राफ्ट में आपने सुना होगा ब्लैक बॉक्स होता है, इसको भी सबसे पीछे जहाज की टेल में रखा जाता है, क्योंकि इसको आसानी से फाइंड आउट करा जा सके। ये ऑरेंज कलर का होता है और कोई भी मिस हैपनिंग होती है तो अब बात ये आती है कि आखिर जहाज में फर्स्ट क्लास आगे क्यों होता है। तो देखिए जो कंफर्ट लेवल होता है वो जहाज में आगे की तरफ ज्यादा होता है, इसीलिए अगर आप इकोनॉमी क्लास में ट्रैवल कर रहे हैं और आपको जहाज में पीछे की सीट मिली है तो आप सेफेस्ट जोन में हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।